अगर आपका भी बाइक 10,000 किलोमीटर से कम चला हुआ है और इसके आगे के जो है पार्ट से बहुत आवाज़ आता है, मतलब इस चैन के पार्ट से हर एक राउंड पे आपको एक कच कच का आवाज़ आएगा, तो इसमें होता क्या है कि ये वाला पार्ट घिस जाता है, ये पार्ट घिस जाता है। इसमें है जो स्पोकेट नहीं घिसता है। अगर स्पोकेट घिस जाएगा तो कंटिन्यू आवाज़ आते ही रहेगा, कुछ ज़्यादा ही नॉइज़ आएगा अगर ये घिस जाएगा तो। बट इसमें ये घिस जाता है, इसलिए इसमें एक राउंड होने पे एक बार आवाज़ आता है। तो आप ये चेंज करवाएं, ना कि ये बहुत ही टाइम पे घिसता है, मतलब 10,000 किलोमीटर के बाद ही ये इसमें से आवाज़ आना स्टार्ट होगा। इसको करीब चेंज कराने में 50 रुपए के अंदर ही आपको ये चेंज करके दे देगा।